पहले तो नीट 21 और 22 के एस्पिरेंट्स के लिए क्लियर कर दूं कि तुम्हारा एग्जाम मोस्ट प्रोबेबली सेम टाइम पर ही होगा, ठीक है? तुम्हारे पास उतना ही टाइम बचा है तो तुम्हें तो अपनी पढ़ाई पे अभी फोकस करना ही चाहिए. दिस इज नॉट टाइम टू रेस्ट फॉर यू, राइट? एंड नीट 2020 का है. सो इन दिस केस व्हाट आई लाइक टू रिकमेंड कि ज्यादातर लोगों ने अभी तक अपनी पढ़ाई खत्म कर ली हो, तो इस टाइम पे मैं रिकमेंड करूंगा, तो इस टाइम पे यू नीड टू टेक अ चिल पिल. Welcome you to this episode, rather an interview, with Manish Moolchandani. Hi Manish, how are you? This is me, Samanvay. I bring you Manish, right? So Manish is 2017 NEET AIR rank 3. He's AIMS AIR rank 10 in the same year 2017, and we all know how big an achievement this is. So main aap sabhi ka swagat karta hu us interview mein. Manish hai mere saath aaj, mera naam hai Samanvay. Aaj hum baat karne wale hain मनीष, जो कि एक टॉपर रहे हुए हैं इन द ईयर 2017. 2017 साल में इन्होंने नीट में AIR 3 रैंक पाई थी और एम्स में इनकी रैंक थी AIR 10. तो हम सभी को पता है वो कितनी एक महत्वपूर्ण अचीवमेंट है, कितनी इंपॉर्टेंट अचीवमेंट है, और आज ही हम इनसे इसके बारे में जानेंगे, कुछ टिप्स लेंगे, कुछ ट्रिक्स सीखेंगे, एंड आई होप सब लोग इंजॉय करेंगे. तो वेलकम मनीष, एनी वर्ड इंट्रोडक्शन ऑफ, आप कुछ बोलना चाहते हैं अभी शुरुआत में? Okay. Thank you, Samanvay, and thanks a lot for the very gracious introduction that you gave me. Right. And as you already told, we'll be discussing about some tips regarding how I prepared for NEET and AIMS. Right. So you have introduced me. I don't think I need to say anything. Let's get into the flow. Okay. So Manish, talking about, so we, as I put it out for all the learners, सबके लिए मैं बहुत clear करना चाहता हूँ. We'll have a very general conversation. It probably आपके दिमाग में जो questions आते होंगे Manish के लिए, मैं आज वो पूछने की अपनी पूरी कोशिश करूंगा. एक interaction रखेंगे, कुछ बेहतरीन चीजें जानने की आज कोशिश करेंगे. तो सबसे पहले समझते हैं कि Manish, एक curious question हमेशा मेरे दिमाग में रहता है, मैं interview जब ये करता हूँ, कि आपके दिमाग में ये एम्स एग्जाम या डॉक्टर बनने का थॉट ये कहां से इनिशिएट हुआ? आई वांट टू नो द इंस्पिरेशन क्या चीज थी. बेसिकली इसमें इंस्पिरेशन का भी एक रोल है एंड पेरेंट्स की अपब्रिंगिंग का भी एक रोल है. तो गोइंग बैक टू माय चाइल्डहुड, व्हेन आई वाज इन क्लास 1, राइट, दैट वाज द फर्स्ट टाइम व्हेन आई थॉट दैट यस आई वांट टू बी अ डॉक्टर, राइट. Now everybody knows कि क्लास फर्स्ट में आपने जो सोचा वो मजाक ही होता है, राइट? क्लास फर्स्ट में शायद मैं हर दिन बदलता था, कभी साइंटिस्ट, कभी आर्मी मैन, कभी इंजीनियर, कुछ ऐसा, राइट? अपार्ट फ्रॉम दैट, माय डैड वांटेड टू मी टू बी अ डॉक्टर बिकॉज़ ही बिलीव दैट देयर शुड बी अ डॉक्टर इन अ फैमिली, राइट? एंड माय मॉम इवन वांटेड टू बी अ डॉक्टर, बट शी कुडंट क्लियर द एग्जाम, सो यस, शी आल्सो वांटेड मी टू बी अ डॉक्टर. But leaving these things aside, these are the things which hardly matter in today's time, right? If you have to clear an examination, what your parents say does not matter at all, right? What your parents want from you, what their expectations, they need to keep it to themselves, right? So the main thing was that drove me towards this field. Like, one of that was hatred towards mathematics. I'm being modest about it, right? Mm. And the second thing was from the beginning have an inclination towards social service, right? So back in my formative years and in my school years, when I used to think that how can I be an asset to the society, right? So in general, an asset to the society is visible as, yeah, he is in the army, in the police, yeah, he is in the politics, right? So apart from that, even the medical profession, being a doctor, you can be a good asset to the society and you can work for the betterment of the society, right? And these visions were inspired. I am a follower of Pandit Deendayal Upadhyay, right? So, according to his words and his words motivated me towards pursuing a cause which is of a more social interest rather than being only a personal one. So, this was how I got into this field. Amazing. You had a cause. I am very surprised that, let's say, when people get into a profession, mostly the answer I hear for becoming an engineer and a doctor is that maybe the first sort of answer that you gave, jo pehla aapne answer diya, pehla half,
कि इंजीनियर डॉक्टर क्यों बनना चाहते हैं कि पेरेंट्स की काफी एक्सपेक्टेशंस थी, बट द सेकंड हाफ वो वाज ब्यूटीफुल, जो आपने सेकंड हाफ ऐड किया इसमें वो बहुत अच्छा था, दैट यू हैड एन इंक्लिनेशन योरसेल्फ, बहुत मतलब कम एज में दिस क्लैरिटी इज समथिंग दैट वी शुड ऑल लर्न फ्रॉम, दैट दिस इंक्लिनेशन हैज कम ड्यू टू सम क्लैरिटी, कुछ क्लैरिटी होने की वजह से आपको ये मन किया कि चलिए सोशल सर्विस भी आजकल एक चीज है या ऐसी कुछ चीज भी होती है. सो आई एम वेरी हैप्पी दैट वी आर स्टार्टिंग ऑन दिस ग्रेट नोट, हम इस बहुत अच्छे नोट पे अभी शुरुआत कर रहे हैं. And I'm very excited now that अब मैं बहुत excited हूँ कि आगे हम क्या-क्या बात करने वाले हैं. तो चलिए inspiration मैंने पूछा कि inspiration आया due to some listed factors जिसके बारे में हमने बात करी. तो अब preparation आपने शुरू करी. देखिए when हम कुछ जब सोचते हैं शुरुआत में जब करना शुरू करते हैं तो बहुत फर्क आता है. आप किसी exam की तैयारी शुरू करते हैं और जब आप उसके बारे में सोचते हैं दो अलग अलग phase हैं. तो आपने जब तैयारी शुरू करनी शुरू करी और आप तैयारी कर रहे थे, कुछ आसान एग्जाम नहीं है, रैंक जो आपने पाई वो भी आसान नहीं है, तो कैसे आपने उस तैयारी को शेप किया, वो क्या थी वो राह, क्या था वो रास्ता जो आपने बनाया? यार अगर सिर्फ एक या दो लाइन में एकदम शॉर्ट में समराइज करना है तो ऐसा बोल सकते हैं कि एक बार आपका लक्ष्य तय है ना, वंस यू हैव फाइनलाइज योर गोल राइट, देन यू नीड टू हैव मोटिवेशन एंड डेडिकेशन, यू नीड टू हैव कमिटमेंट राइट. And promise is what you make to others, right? And commitment is a promise that you make to yourself, right? So once you have committed to yourself that I want to achieve that goal, right? Irrespective of whatever it takes, right? Then the journey becomes much more easier. And I guess that is the only way in which such a kind of goal can be achieved. So, अब हमने तैयारी कर ली, मनीष अब तैयारी करके एग्जाम दे चुके हैं. अब मनीष मान लीजिए आपकी रैंक आई, तो क्या रिएक्शन था पेरेंट्स का, क्या रिएक्शन था मेंटर्स का, और इसके बाद मैं आपसे जानना चाहूंगा कि किस तरीके से मेंटर्स तैयारी में हेल्प करते हैं, क्या मेंटर्स तैयारी में हेल्प करते हैं, पेरेंट्स का क्या तैयारी में कोई रोल होता है. तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जब रिजल्ट आया तो क्या मोमेंट थी वो, कैसे किससे क्या रिएक्शन देखने मिले, काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी में एक्सपेक्ट कर रहा हूं. ओके सो ये चीज ज्यादा लोग बोलते नहीं होंगे बट आई वाज क्वाइट कॉन्फिडेंट अबाउट माय एम सिलेक्शन, मतलब रैंक के बारे में इतना कॉन्फिडेंट नहीं था बट आई वाज almost 100% sure ki ha top 50 mein to meri aa jayegi right. So jab meri rank aayi I wasn't very surprised to be honest right, but my parents were very very happy right, they had not known a happier moment in their life I believe right. Amazing. And that may be stems from the fact ki my parents did not believe ki ha mera ye isme ho jayega right, ki maine 9 question chode the theek hai. And uske alawa the first एम्स के रिजल्ट हमारे टाइम पे आए थे सुबह 5 बजे या 6 बजे राइट. सो इट वाज सपोज टू कम अ डे अर्लियर एंड इट वाज डिलेड टू 5 AM और 6 AM द नेक्स्ट डे राइट. दैट एंटायर नाइट माय फादर डिडंट स्लीप, ही वाज कांस्टेंटली चेक ऑन द साइट चेकिंग द रिजल्ट राइट. सो आई वाज वोकन अप एट 5 or 6 बाय माय फादर कि एम्स का रिजल्ट आ गया, सिलेक्शन हो गया तेरा, तेरा रैंक आई है. तो मैं फर्स्ट रिएक्शन वाज यार ठीक है हो गया ना, अब तो सोने दो मेरे को आराम से. Alright. Okay. So then mom came and I woke up and all my teachers and mentors were asleep at that time. So I took the liberty of calling them and informing them of the result. And obviously they were very delighted and there was a huge celebration which followed at our coaching center in Indore. Mm-hmm. Right, as well as my home. Right. So coming to the next point, what is the role of parents? Yeah. Right. So, I want to be very clear about it that per se, as far as your preparation is concerned, as far as your academics is concerned, the only thing that parents have to do is to trust their child and to not interfere in his academics, right? Do not interfere at all, right? Because there is a generation gap or age gap of at least 20 years between you and your parents, right? What they have seen at their times when they were preparing for PET, PAT or MPBMT, something like that, that is not at all similar to the present scenario, right? So, they have to stop interfering into the child's studies, right? And believe in the mentors of the child and the enthusiasm and the dedication of the child rather than pinpointing ki aaj tune 4 ghante padhai ki, aaj tune itni der nahi ki, aaj tune TV dekhi, right? This is one of the worst thing that a parent can do and I strongly advise against that, right?
Why am I being so vocal about it? Because I have, during the last 6 months of my preparation, I used to live in a hostel, right? So I had a very good friend who was a year junior to me. He was in class 11, right? So he was quite dedicated to his studies, right? I knew him since he was in class 9, right? So since then, I have seen him consistently perform brilliantly, right? But suddenly in class 11, his performance started to decline, right? And he used to live in my hostel. He was a friend. I used to see him every day. So when I inquired about it, the main reason I found out was that his mother was very interfering. Every day she used to come, ki tune ye kitab kyun nahi ki, ye kyun nahi kiya. Agar kisi ek test mein rank kam aa gayi, to bhai chalo teacher ke paas chalo, kya ho raha hai, ye kya ho raha hai, ye kya ho raha hai. Theek hai? To jo constant interference hoti hai na parents ki, isse bahut zyada demotivation hota hai bachche ka. ठीक है द पेरेंट्स हैव टू जस्ट प्ले अ सपोर्टिव रोल व्हाट कैन द पेरेंट्स डू फर्स्ट ऑफ ऑल नॉट इंटरफेयर सेकंडली सपोर्ट देयर चाइल्ड राइट देयर आर मेनी टाइम्स इन व्हिच द चाइल्ड और द देयर वार्ड विल हिट अ लो ड्यूरिंग द टू ईयर जर्नी राइट एंड डू नॉट फोर्स योर चाइल्ड टू अटेंड फैमिली फंक्शंस और वॉच अ मूवी विद यू राइट जस्ट लेट हिम बी और लेट हिम डू व्हाट ही वांट्स टू डू राइट फॉर एट लीस्ट फॉर दीस टू इयर्स एंड उसके बाद और उसके बाद जस्ट ट्रस्ट द मेंटर्स राइट एंड नॉट आस्क द चाइल्ड व्हाट टू डू राइट बिकॉज इफ यू आस्क द चाइल्ड व्हाट टू डू और इफ यू आस्क द चाइल्ड टू डू मोर टू पुट इन मोर एफर्ट्स द एफर्ट्स दैट ही इज ऑलरेडी पुटिंग विल आल्सो डिक्रीज फ्रॉम द नेक्स्ट डे राइट सो द पेरेंट्स नीड टू कीप दिस इन माइंड कमिंग नेक्स्ट टू द रोल ऑफ मेंटर्स आई बिलीव द रोल ऑफ मेंटर्स वाज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इन माय सक्सेस राइट Why? So, as I already told, my parents are not from medical background. They knew nothing about the examination, right? So, all the information which I got was from my mentors, right? And I am quite an emotional person. So, I used to break down quite frequently in my two-year journey, right? So, there were my mentors, mostly my mentors were my teachers. Apart from that, another person was my mentor who I'm still in touch with. Right, and even if I feel low or even if I am stuck up somewhere right now at this point of time, I do not hesitate in calling him, right? So, this is the kind of role that mentors have, right? You need to trust your teachers and mentors kind of blindly, right? Not totally blindly, but yes, you have to value their opinion, right? And whatever they teach you, whatever they ask you to do, you have to trust that because they have seen students over the past 15, 20, 35 or maybe more years. Right, so you need to trust their experience and do as they will guide you in the right manner possible. अब मनीष कुछ specifically अगर मैं आपसे जानना चाहूँगा आपने मुझे बताया था that maths कुछ एक strong subject नहीं था तो मैं assume कर रहा हूँ तैयारी के आपके जब तैयारी कर रहे थे तो physics में भी कुछ difficulties आई होंगी तो अब basically मैं ये जानना चाह रहा हूँ कोई ऐसा tough subject जो आप point out करते थे कि ये तो tough subject है इसमें मुझे पहले concentrate करना है या उसकी क्या strategy थी क्योंकि जितने एस्पायरेंट्स होते हैं जितने फ्यूचर डॉक्टर्स हैं उनका एक ना एक कोई सब्जेक्ट जो है एक सब्जेक्ट किसी का सबका वीक होता है तो उसकी क्या स्ट्रेटजी रहेगी किसी एस्पायरेंट के लिए वीक सब्जेक्ट जनरली अगर आप किसी भी पीसीबी वाले बच्चे का देखोगे तो वो फिजिक्स ही होगा राइट क्योंकि ज्यादातर जो होते हैं उनका मेन रीजन ही यही होता है पीसीबी लेने का कि भाई मैथ्स नहीं हो रहा हमसे ठीक है तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि फिजिक्स पढ़ाने से पहले क्लास में वो लोग पढ़ाते हैं बेसिक मैथ्स राइट जिसमें वो लोग बेसिक्स ऑफ एल्जेब्रा इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन एंड ज्योमेट्री ट्रिग्नोमेट्री बताते हैं राइट तो उस सेशंस को काफी ध्यान से लगाना है राइट और जो शुरुआत के 15 दिन है 20 दिन है उसमें बेसिक मैथ्स अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है राइट मतलब ऐसी कोई बुक तो नहीं है कि मेडिकल के लिए बेसिक मैथ्स बट कोचिंग जो शीट वगैरह प्रोवाइड करते हैं उनको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए प्लस क्लास में जो पढ़ाते हैं तो इससे मैथ्स वाला पार्ट जनरली ठीक हो जाता है उसके अलावा अपने मेडिकल में दिक्कत आती है लोगों को कैलकुलेशन की तो मेरा जब एग्जाम आ रहा था क्योंकि जबरदस्ती के मल्टीप्लिकेशन बड़े बड़े बहुत आते हैं ठीक है अपने फील्ड कि उनको स्किल नहीं देखना हो तो उनको बस मेहनत देखनी होती है तो मैंने लास्ट में अपने सारे कमरे में टेबल्स लगा के रखी थी कि 10 तक तो जनरली लोगों को टेबल्स आ रही होती है मैंने 25 तक टेबल लगा के रखी थी अपने रूम में तो मैं याद करता था कि मेरी कैलकुलेशंस और पास हो जाते एक मैथ में ये कर सकते हैं ठीक है और फिजिक्स जैसे वीक होता है लोगों का तो उसका मेन रीजन ये होता है मैथ्स खराब है राइट तो
once this is resolved, काफी सारे लोगों को फिजिक्स में दिक्कत आना बंद हो जाएगी. फिर दूसरी चीज फिजिक्स के लिए और ये कर सकते हैं कि अपनी क्लासेस पर ज्यादा फोकस करें. एंड आई गेस एचसीवर्म इज क्वाइट अ गुड बुक, तो अगर आप उसको सॉल्व करेंगे, उसकी थ्योरी थोड़ा पढ़ेंगे तो हो जाता है. Alright. तो एक मनीष, ये मेरा खैर एक पर्सनल थॉट है, मैं आपसे आई वांटेड टू बाउंस इट थ्रू यू, आपसे एक बात करना चाहता था इस बारे में कि आपने देखा होगा हाल में नीट 2020 को लेके काफी इन्फॉर्मेशन डिले आ रहा है, तो काफी न्यूज रूमर्स फैल रहे हैं. फिर 21 के जो एस्पायरेंट है वो भी इन रूमर्स में लिप्त होके अपनी पढ़ाई अभी कुछ खास नहीं कर पा रहे होंगे जहां तक मेरा अंदाजा है, क्योंकि इतनी अच्छी बस चल रही है, सबको हर एक नई वीडियो देखनी है कि नीट के बारे में नई वीडियो क्या आई है. फिर 2022 वाले एस्पायरेंट सोच रहे होंगे कि अभी तो मेरे पास बहुत टाइम है, तो अभी तो 20 वालों का क्लियर नहीं है, 21 वाले मजे कर रहे हैं, न्यूज वीडियोस देख रहे हैं, 22 वाले तो कुछ भी नहीं कर रहे होंगे फिर इस केस में. तो आपका क्या मैसेज है, क्या ये मेरा थॉट सही है, ये सही में हो रहा है, या आप कह रहे हैं कि अभी इसको ऐसे ही चलते रहना चाहिए? पहले तो नीट 21 और 22 के एस्पिरेंट्स के लिए क्लियर कर दूं कि तुम्हारा एग्जाम मोस्ट प्रोबेबली सेम टाइम पर ही होगा, ठीक है, तुम्हारे पास उतना ही टाइम बचा है, तो तुम्हें तो अपनी पढ़ाई पे अभी फोकस करना ही चाहिए. दिस इज नॉट टाइम टू रेस्ट फॉर यू, राइट. And NEET 2020 क्या है कि it has been delayed by almost 2 months, I guess. अभी it is scheduled for July, but rumors are that it will again be delayed. So students concentrating on rumors rather than the exam. Right. So in this case, what I'll like to recommend कि ज्यादातर लोगों ने अभी तक अपनी पढ़ाई खत्म कर ली होगी, right? इस उन्होंने एक round या दो round revision अभी तक वो खत्म कर चुके होंगे. तो इस टाइम पे मैं रिकमेंड करूंगा जो मैं जनरली जो मुझे रिकमेंड किया जाता था कि भाई एग्जाम के एक महीने पहले क्या करें. तो इस टाइम पे यू नीड टू टेक अ चिल पिल, कुछ नहीं करना, कोई टेंशन नहीं लेना, कोई न्यूज नहीं देखनी, ठीक है. दिन में आराम से, अगर आपको लगता है कि आपकी पढ़ाई एक बार अच्छे से हो चुकी है, तो दिन में 1-2 घंटा रिविजन करें, और हफ्ते में मे बी 1 या 2 एंड इफ यू आर इंटरेस्टेड 3 मॉक टेस्ट दे दें. तो इससे आपका फ्लो बना रहेगा, आपकी स्पीड बनी रहेगी, आपके रिफ्लेक्सेस कहीं जाएंगे नहीं, ठीक है. एंड रोज 1 या 2 घंटा अगर आप रिवाइज करेंगे तो जो नॉलेज आपने रिटेन किया है वो रिटेन ही रहेगा, एंड यू वोंट लूज इट. इसके अलावा नथिंग कैन बी सेड डेफिनेटिवली अबाउट द डेट ऑफ द एग्जामिनेशन, द स्टेट ऑफ द पैंडेमिक. इवन मोस्ट एक्सपीरियंस एपिडेमियोलॉजिस्ट आर कंफ्यूज रिगार्डिंग कि पैंडेमिक कब कंट्रोल होगा या कैसे होगा या क्या करना चाहिए. सो डेट पे अनसर्टेनिटी तो तब तक बनी रहेगी जब तक नीट होनी जाए, ठीक है. तो इन रूमर्स में पढ़ने के अलावा इसके अच्छा है कि आप इसी तरीके से अपनी पढ़ाई पर थोड़ा थोड़ा फोकस करते रहें, एंड डू नॉट ओवर एक्सर्ट योरसेल्फ, एंजॉय योरसेल्फ, थोड़ा बहुत मूवी वूवी देखिए, अपने पुराने दोस्तों से इंटरेक्ट कीजिए, ठीक है. और लेकिन पढ़ाई को पूरी तरीके से छोड़ मत देना, नहीं तो आपकी 2 साल की मेहनत खराब हो जाएगी. करेक्ट. मैसेज बीइंग दैट वी वांट टू कन्वे इन फाइनलिटी इज की चलिए जो भी चल रहा है, जो भी न्यूज है, जो भी रूमर्स है, बट अपने को तो एग्जाम देना है. तो लेट्स नॉट फोकस ऑन व्हाट विल हैपन, लेट्स फोकस ऑन व्हाट वी नो विल हैपन. द एग्जाम तो हो गए, राइट. तो लेट्स कॉन्सेंट्रेट ऑन 2020, 2021, 2022, ऑल 3 ईयर्स. आपके पास ये समय है. आई नो थोड़ा सा ऐसा एटमोस्फेयर ऐसा बन गया है कि सीरियसनेस नहीं बन पा रही है, बट इट इज ऑल अप टू यू नाउ. आपके ऊपर ही है सब कुछ कि आप उस सीरियसनेस को कैसे बनाएं और आप बैक ऑन ट्रैक अपनी पढ़ाई को लेके. ऑलराइट, ग्रेट. तो अब मैं आपसे मनीष, वी आर नियरिंग द एंड ऑफ आवर कॉन्वर्सेशन, थोड़ा अब खत्म होने के कगार पे आने लगे हैं. तो आपसे मैं कुछ, अगर आप सब्जेक्ट वाइज कुछ स्पेसिफिकली कुछ टिप्स देना चाहें और एक फाइनल एक मैसेज हमारे ऑल फ्यूचर डॉक्टर्स के लिए अगर आप लेट आउट करना चाहें आज अनअकैडमी सेपियंस के थ्रू. सब्जेक्ट वाइज तो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम बायोलॉजी. As far as I remember the pattern of the NEET examination, biology ka weightage double hota hai as compared to physics and chemistry, right? So biology pe zyada dhyan dena hai, theek hai? And biology pe instead of focusing into that, focus on the NCERT textbook jo aapko har video mein har koi sane banda batata hoga. So I would not like to elaborate on that. Biology mein NCERT hi padhni hai, uske figures, tables and bold wali cheeze acche se dekhni hai. Aur uske alawa NCERT based kuch books aati hain. एक पियर्सन की आती है, एक डॉक्टर अली की आती है, एक एमटीजी की आती है, एनसीईआरटी एट ऑफ फिंगर टेस्ट, जिसमें 95% और 99% क्वेश्चंस आर बेस्ड ऑन द एनसीईआरटी. तो उन बुक्स की रिपीटेडली प्रैक्टिस करें तो आपके नॉलेज विल रिमेन एट योर टिप्स, राइट. एंड कमिंग टू केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री में फिजिकल केमिस्ट्री द
the problems which are generally given in NEET are not so mathematical. तो इसमें ये नहीं कोशिश करना कि हम एन अवस्थी आई टी वाली उठा के पूरी सॉल्व करने लग जाए, टाइम वेस्ट से कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है. और बेसिक पे फोकस रखना, फिजिकल केमिस्ट्री में ज्यादा डिटेल में मत जाना, एनसीईआरटी इज वेरी कंफ्यूजिंग, तो ध्यान से पढ़ना उसको. और अगर एनसीईआरटी से नहीं समझ में आता फिजिकल केमिस्ट्री, तो उसकी जगह आप कोई दूसरी किताब या टीचर्स के नोट्स या मॉड्यूल्स या कोई वीडियो देख ले, ठीक है. एज फार एज ओसी एंड आईओसी गो, एंड रीडिंग एनसीईआरटी इज अ मस्ट, ठीक है. एंड इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो मोस्टली एनसीईआरटी से ही आती है. इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में लोगों की और कुछ टीचर्स की ये दिक्कत होती है कि वो बिजार एक्सेप्शंस पढ़ा रहे होते हैं. कि ट्रेंड चल रहा है, इसके कुछ एक्सेप्शंस जनरल होते हैं जो आपको आने ही चाहिए, राइट. तो कुछ बिजार पढ़ा देते हैं कि अच्छा ये भी होता है, ये भी होता है, ये भी होता है, तो आपको इतना ध्यान नहीं देना. ओनली द एक्सेप्शंस दैट आई हैव बीन आस्क्ड इन द प्रीवियस एग्जामिनेशन, ओनली द एक्सेप्शंस दैट आर गिवन इन द एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक शुड बी कंसीडर्ड, एंड जो नहीं है उनको आप छोड़ दीजिए, ठीक है. सेम गोज फॉर ओसी. ओसी में प्रैक्टिस इज इम्पॉर्टेंट, स्पेशली जो जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री होती है क्लास 11th वाली. तो फॉर प्रैक्टिसिंग ओसी यू कैन रेफर टू मे बी हिमांशु पांडे की लेवल 1 एंड लेवल 2 एक्सरसाइजेस एंड योर कोचिंग नोट्स, राइट. सो एंड कमिंग टू द मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट फिजिक्स. फिजिक्स में क्या करना है, तो फिजिक्स में ये दिक्कत होती है सबसे ज्यादा कि जो मेडिकल टेक्स्ट बुक्स अवेलेबल होती हैं, जीआरबी एंड प्रदीप एंड द लाइक्स ऑफ देम, तो इनमें क्या होता है, पहली बात तो पब्लिशर का नाम बदलता है, क्वेश्चन सेम ही होता है अल्टीमेटली. तो ये नहीं खरीदना कि आप 3 किताब कर लोगे तो कुछ ज्यादा उखाड़ लोगे. और इसमें कभी कभी ये लोग एमसीक्यूज के आंसर गलत देते हैं, ना केवल एमसीक्यूज के आंसर गलत देते हैं, ये लोग गलत एक्सप्लेनेशन तक दे देते हैं, ठीक है. तो इसमें अगर आपके नॉलेज से कुछ कॉन्ट्रारी है तो उसको ब्लाइंडली ट्रस्ट मत करना, जस्ट आस्क योर फैकल्टीज वंस, राइट. और उसके अलावा फिजिक्स में प्रैक्टिस करते रहना, एंड सारे सब्जेक्ट्स के लिए टाइम लगाकर प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है. ओएमआर शीट फिलिंग की प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट. अगर आपका आपको नीट 2020 देनी है तो आपको वीक के एटलीस्ट अभी 2 या 3 मॉक टेस्ट देने चाहिए, ठीक है. इससे आपका फ्लो बना रहेगा और आपको एग्जाम की प्रैक्टिस भी होती रहेगी. अमेजिंग अमेजिंग, आपने एक साथ में आपने मतलब सही में आपने तैयारी करी थी, आपने फटाफट 2 चुटकियों में सब कुछ बता दिया. ग्रेट. तो एक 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 अब मनीष एक फाइनल मैसेज, मतलब ये मे बी स्पेसिफिकली सब्जेक्ट रिलेटेड ना हो, ये मे बी कम्प्लीटली टेक्निकल ना हो, ये मे बी मोटिवेशनल हो, बट ऐसा कुछ जो एक एक एस्पायरेंट तैयारी करते हुए मे बी अभी डाउन है, वो सोच रहा है कि यार मेरे एक इस टेस्ट में एग्जाम मार्क्स में अच्छे नहीं आए, मैं क्या करूंगा, तो ऐसा कुछ आप उनके लिए कुछ अपलिफ्टिंग अगर आप उनको एक मैसेज दे दें, तो दैट उनको लगे कि यस वी हम ही ऐसे नहीं है जो भी तैयारी कर रहे हैं, मैं ही अकेला ऐसा नहीं हूँ जिसको भी ऐसा फील हो रहा है कि क्या होने वाला है आगे, बट देयर आर मोर ऑफ अस, बहुत लोग हैं ऐसे, तो उसको एक एक जनरल मैसेज में अगर आप पुट कर पाए सारे एस्पायरेंट्स के. काफी बार हमारी इस मंजिल की राह में हम भटक जाते हैं, हमें डीमोटिवेटेड हो जाते हैं, हमें अपने पे विश्वास उठ जाता है कि यार हमसे ये नहीं हो सकता. जनरली तब होता है जब कोई कुछ टेस्ट में हमारे नंबर कम आते हैं और हमारे दोस्तों के ज्यादा आ रहे होते हैं या हमारे पेरेंट्स हमें बार बार तंग कर रहे होते हैं तब. तो इसके लिए दोस्तों मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा, रुक जाना नहीं तू हार के, ठीक है, चलते रहना. जब तक मंजिल नहीं मिले चलते रहना, राह लंबी है लेकिन मंजिल बहुत अच्छी है, ठीक है. अपने आप में भरोसा रखना है. काफी बार लगता है कि यार नहीं हो पाएगा मेरे से, नहीं हो पाएगा, ऐसा नहीं सोचिए, अपने आप में भरोसा रखिए, ठीक है. अगर मैं कर सकता हूँ, अगर आपके दोस्त कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हो, ठीक है. बस अपने आप में भरोसा रखिए और मेहनत करते जाइए, ठीक है. सही दिशा में मेहनत करेंगे आपको अपनी मंजिल तक पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता. अमेजिंग अमेजिंग, ग्रेट वर्ड्स बाय मनीष. मनीष थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये मैसेज देने के लिए. सभी एस्पायरेंट्स के लिए क्लियर मैसेज है कि आप कर सकते हैं, ठीक है. तो आज के लिए आज हम इस बस इस कॉन्वर्सेशन को यहीं रह देंगे. मैं समन्वय, मैं लाया हूँ अपने साथ मनीष. एक टॉपर इंटरव्यू में हम आपके सामने आए थे. आई होप आपको आज हमारा कॉन्वर्सेशन पसंद आया हो, आपको इस कॉन्वर्सेशन से मदद मिली हो, टिप्स मिली हो, ट्रिक्स मिली हो. अगर आपको फर्दर कोई क्वेश्चन है आप कॉमेंट्स में डालिए क्वेश्चन, हम कोशिश करेंगे कि उन क्वेश्चन को मनीष तक पहुंचाएं और मनीष उनका आपके लिए कुछ जवाब ला पाए. इन द मीनवाइल आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं मैं. थैंक यू ऑल सो मच फॉर वॉचिंग दिस इंटरव्यू टुडे.
So this is it from Samanvay and Manish, and you are watching An Academy Sapiens. Thank you all so much. India will awake to life and freedom. Chal uth ja, let's crack it, zor de laga, let's crack it, khed ko chhod de, let's crack it, raaste mod de.